L4, L5, L5, S1 वर्टिब्रास हमारी स्पाइन के लोअर पार्ट में होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में सॉफ्ट स्पाइनल डिस्क्स होती हैं। इन डिस्क में इरिटेशन या इंजरी होने के कारण हमें लोअर बैक पेन होता है। इन स्पाइनल डिस्क में जनरली जो इश्यूज देखने को मिलते हैं उनमें सबसे कॉमन है हर्निएटेड डिस्क। इसमें आपकी डिस्क का फ्लूइड बाहर आ जाता है और इससे आपकी नर्व्स पिंच हो जाती हैं और आपको पेन होता है। इसके अलावा कई बार ये डिस्क एज के साथ बिगड़ जाती हैं, जिसे डिस्क डीजनरेशन कहा जाता है। इस डीजनरेशन से कुछ प्रोटीन्स रिलीज होते हैं जैसे कि साइटोकाइनेस, जो पेन और इन्फ्लेमेशन का कारण बन जाते हैं। L4, L5, L5, S1 की वजह से जो इश्यूज होते हैं उसे हम अपने मैनुथोरा ट्रीटमेंट टेबल से ट्रीट करते हैं, जिसे स्पाइनल मोबिलाइजेशन या मैनिपुलेशन के नाम से जाना जाता है। अगर आप इन ट्रीटमेंट्स में इंटरेस्टेड हो तो आप हमारी ब्रांच हेल्थ फाउंडेशन बख्शीनगर जम्मू से कॉन्टैक्ट कर सकते हो।